तेज धूप में एक अमरूद का पेड़ सूख रहा था और उसी गर्मी से पेड़ में आग लग गई। पास ही रहता था एक कबूतर जो पेड़ को जलता देखकर चुप नहीं रह पाया। कबूतर उड़ उड़कर पानी लाता रहा, पेड़ पर डालता रहा, जैसे अपने घर को बचा रहा हो। धीरे धीरे पेड़ फिर से हरा हो गया। अमरूद लगने लगे। कबूतर ने उसी पेड़ पर घोंसला बनाया और अंडे दे। फिर एक दिन उसी पटरी पर एक ट्रेन आ गई। कबूतर ने ट्रेन को रोकने की कोशिश की, पर ट्रेन पेड़ से टकरा गई। पेड़ टूट गया, घोंसला गिर गया, अंडे बिखर गए। अगली सुबह उसी जगह से एक नया अमरूद का पौधा उग आया, पर कबूतर फिर भी रो रहा था, क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।